लोग मरे हुए हैं केमिकल में डूबकर। तभी से बंद कर दिया गया है फैक्ट्री को। अरे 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 सर, हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी इस नए वीडियो में। दोस्तों, मैं हूं नवीन और आज हम एक नई लोकेशन पे आ गए हैं एक नई वीडियो के साथ। सबसे पहले आपसे निवेदन है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल एक्सप्लोरिंग विथ नवीन को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, क्योंकि दोस्तों मेरी वीडियो बहुत लोग देखते हैं लेकिन देख के केवल चले जाते हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो फिर से आग्रह है एक बार कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और बेल आइकन प्रेस करिए, जिससे हमारी नई नई वीडियो हमेशा आपको पता चलती रहे, नोटिफिकेशन मिलता रहे। यहाँ पर ये जो लोकेशन है काफ़ी ख़तरनाक है, हॉन्टेड है इस क्षेत्र का। यहाँ से बगल में ही नहर है, पुलिया है और वहाँ से एक रास्ता गुजरता है जो इस साइड एक मार्ग है, पक्की सड़क है, उससे वो रास्ता जुड़ता है। शॉर्टकट रास्ता है, इसलिए इस रास्ते से लोग जाते आते हैं। और लोग कहते हैं कि इधर से गुजरते टाइम एक बगल में ही बंद पड़ी फैक्ट्री है, वहाँ से लोगों को डरावनी आवाज़ें आती हैं। लोग बताते हैं कि वो फैक्ट्री बहुत पहले से बंद पड़ी है और उसके अंदर केमिकल की वजह से, केमिकल में डूबकर बहुत लोगों की मौत हो चुकी थी। लोगों का ये मानना है कि उनकी आत्मा भटकती है और इस तरफ से जो भी रात में गुजरता है इस रास्ते से, उसको आवाज़ सुनाई देती है, डरावनी आवाज़ें आती हैं, कुछ हलचल होता महसूस होता है। लोग डरते हैं और मानते हैं कि उनकी भूत प्रेत या जो भी आत्माएं हैं जो वहाँ पे मरी हुई हैं फैक्ट्री के अंदर, वो लोग इस तरह की गतिविधि करते हैं। मैं हूँ और कैमरा लिए हुए हैं शुभम, तो हम दोनों लोग चलेंगे और यहाँ पे रास्ता जो है वहाँ से गुजरते हैं, कई बार चक्कर लगाते हैं और देखते हैं क्या सच में उस फैक्ट्री से डरावनी आवाज़ें आती हैं कि नहीं। फिर बाद में फैक्ट्री तक भी चलेंगे और देखने का प्रयास करेंगे कि क्या गतिविधि हो रही है, क्या भूत प्रेत सच में दिखाई दे रहा है या कोई हलचल हो रही है कि नहीं। चलिए देखते हैं। यही रास्ता है, ये रास्ता पूरा आगे तक जाएगा। यहाँ से करीब 1 किलोमीटर दूर पक्की सड़क है, तो वहाँ तक ये रास्ता जाता है और इस तरफ है फैक्ट्री। चलते हैं, देखते हैं नया लोकेशन पर क्या अनुभव करते हैं हम लोग आज। हाँ, मैं और हमारे सर हैं बस। काफ़ी ठंडी है, कोहरा एकदम मुंह से भाप निकल रहा है। जी सर। ये ठंडिया में क्यों निकलता है सर? ये ठंडी में क्यों निकलता है खाली में? जो शरीर के अंदर से गर्मी निकल रही है, तो जैसे ही हमारे शरीर से जो हवा निकल रही है वो गर्म है और बाहर निकलते ही वो ठंडी हो जा रही है, जो तुरंत वो भाप की तरह से दिखाई दे रहा है। वातावरण के साथ ढल जाता तुरंत। तुरंत ठंडा हो जा रहा है मुंह से बाहर निकलते ही। दोस्तों, ये रास्ता है और इस बगल में ही फैक्ट्री है जिसके बारे में हम बता रहे हैं। और हम लोग को अभी तक तो कोई ऐसी आवाज़ आहट तो सुनाई नहीं दी। लोगों को डर लगता है, लोगों को कोई आवाज़ सुनाई देती है डरावनी। हम लोग भी देखते हैं, कुछ समय बिताएंगे और चलेंगे फैक्ट्री तक, देखेंगे क्या है, कैसी है, आपको भी दिखाएंगे। चलिए चलते हैं, चल रहे हैं, देखते हैं क्या अनुभव करते हैं आज हम लोग। अभी तक तो कुछ सुनाई नहीं दिया। नहीं सर, अभी तक कुछ नहीं दिया सुनाई। चारों तरफ का एरिया है,
और जो इधर से गुजरता है उसको डरावनी आवाज़ें आती हैं। चलते हैं, सामने फैक्ट्री है, देखें क्या है। ये नीम का पेड़ है, बहुत छोटा नीम का पेड़ है, बाकी विकास नहीं किया गया है, बौना पेड़ हो गया है। कुपोषण का शिकार हो गया पेड़, वो बेचारा टेढ़ा मेढ़ा हो गया। यही है फटकरी सर। हाँ यही है, काफ़ी दिनों से बंद है ना? हाँ देखने में लग रहा है सर, देखने में लगा था ना खतरनाक का, ये बंद लगा था, खंजर पूरा टूट टाटी वाला, ताला बंद है बहुत दिनों से, तो ऊपर से बहुत जर्जरा लगा था सर जी। जर्जर हो चुका है ना। हाँ बहुत जर्जर। इसकी हालत देख के ही आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये बहुत दिनों से बंद है और काफ़ी खंडहर हो चुका है। देखने में लगा था सर जी ना, जर्जर ये रहा। दरवाजा है, सड़ गया है, पत्थरा ताले सब, बंद है, ये सब पत्थरा यहाँ भी देखिए ताला सर। लगा हुआ है। ये सर कुछ है सर, कुछ है इसमें भूत है सर, अरे यार इसमें है सर ये कुछ। क्या है? अरे समझ में नहीं आ रहा है सर। चलिए लोग भागो मत, सो भागिए सर, भागिए सर, कुछ है सर जी, आवाज़ आ रहा है बहुत खतरनाक उसमें से सर जी, आवाज़ आ रहा है सर जी। अरे बहुत डरावना जगह है। बहुत डरावना सर जी, आवाज़ आ रहा मतलब था। हम ऐसे जब मतलब ताला ऐसे पकड़े ना, हम्म, तलवा ऐसे पकड़ के है कि मतलब बहुत दिन से बंद पड़ा है। वो तो हम खुदा देखे सर जी, काफी तुरंत जंग हम लग गया है। धड़ाक से, हम तो हमारा गोड़ बच गया था। पता नहीं क्या पीटना शुरू कर दिया है और अब तो आवाज़ बंद हो गया है। लेकिन हम तो- इसमें कोई मतलब क्या हो सकता है? कोई जानवर ऐसे नहीं नहीं मारेगा। सर जी, भूता है, वो भूता है ये है सर जी, पूरा हमें यकीन है कि भूता है सर जी। बहुत खतरनाक जगह है यार, लेकिन देखना जरूरी है। हम बाकी लोग सर जी तो हमारा- मानते नहीं है, देखें अंदर क्योंकि हमारा हिम्मत नहीं कर रहा है सर जी जाने के लिए। चलो आओ देखते हैं, मत जाइए आओ सर, देखें, एक बार देखते हैं क्या है। ऐसे सर जी हमें तो बहुत डर लग रहा है, देख ले पीछे उछे कुछ आ नहीं रहा है सर जी। आओ धीरे धीरे। चलते अच्छे से सर जी देखते हैं। ऐसे सर जी ने बहुत हमको डर लग रहा है, कहीं आवाज़ पता ही नहीं चला, पूरा पैक है पूरा गम अंदर से, एक बहगा आवाज़ आ गया धड़ाक से। ये वीडियो में आज क्या हो रहा है हम लोग साथ, आओ थोड़ा सा अजीब आवाज़ें आ रही हैं। ये देखिए फटकरी से, वो तो डर लग रहा है सर, यही शायद था वजह से जी। सुनिए, आओ कैमरा लाओ इधर, अंदर देखते हैं क्या। फिर सर जी गिर न जाए सर जी, देवलिया देवलिया हम पूरा जर्जर लग रहा है सर जी, कुछ तो नहीं लग रहा है। ढकेल लगा लेंगे सर जी, पूछ तरह से दबा जाए। कुछ अंदर तो नहीं दिख रहा है दोस्तों, इसके अंदर तो एकदम काफ़ी खतरनाक कबाड़ा कबाड़ा भरा हुआ है, कुछ दिख तो नहीं रहा है कि अंदर कुछ हो। तलवा में ना भूत है, बहुत तेज़ी से आवाज़ आ रही थी। ये ताला हम ऐसे ऐसे छुए हैं तब तक धाड़ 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 शुरू हो गया है। तो ये सर जी पेड़ों ने की ढकेल ढका देते वाले सवाल, तो वैसे ही दबा सवाल जाए। चलो आओ चला जाए। तो दोस्तों हमारी ये वीडियो कैसी लगी आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और जैसा कि हम बार बार कहते हैं कि भूत प्रेत जैसी कोई भी चीज़ें नहीं होती हैं, केवल अफवाह है, अंधविश्वास है। ये बंद पड़ी फैक्ट्री ज़रूर है, यहाँ पर कई लोगों की मौत ज़रूर हुई है, लेकिन मरने के बाद कोई वापस नहीं आता है, उसकी कोई भी आत्मा नहीं भटकती है। केवल लोगों का यह अंधविश्वास है, ऐसा कुछ नहीं होता है। ये हम लोगों ने अपने से ड्रामा किया हुआ है, और वो इसलिए क्योंकि बहुत से फेक यूट्यूबर हैं, गलत वीडियो बनाते हैं, झूठी वीडियो बनाते हैं, झूठ मूठ का भूत दिखाते हैं, और उनकी वीडियो बहुत सारे लोग देखते हैं, मिलियन व्यूज़ चले जाते हैं।
आप लोग देखते हैं और आप महसूस भी करते हैं, मान भी लेते हैं कि उनको भूत दिखा होगा। दोस्तों, समाज में बहुत बड़ी ये बुराई है, पाखंड है, अंधविश्वास है। इसमें जकड़ कर, इसमें फंस कर बहुत से लोग मूर्ख बने हुए हैं, बाबाओं के चक्कर लगाते रहते हैं। तो इन सब चीज़ों में आप विश्वास मत करिए, ऐसा कोई भी चीज़ नहीं होता है। अभी जो हम लोग एक्ट किए हैं ये केवल एक ड्रामा था, प्रबल था अंदर और वहाँ से पीट रहा था। RKR हिस्ट्री और बहुत सारे इस तरह के यूट्यूबर हैं जो फेक यूट्यूबर हैं, उसके छोटे छोटे वीडियो पे 5-5 लाख 10-10 लाख लोग देखते हैं, वीडियो देखते हैं, पसंद करते हैं, कमेंट करते हैं कि बहुत बहादुरी का काम कर रहे हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। रियल वीडियो हम लोग बनाते हैं। हमारी वीडियो को लाइक करिए, क्योंकि वास्तविकता को हम दिखाते हैं, समाज की बुराई को दूर करना चाहते हैं। अगर आपको हमारा काम पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करिए और कमेंट करके अपना सुझाव दीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए।